हेलो बच्चों, आज हम 5 वोवेल होते हैं ना, उनके 2 लेटर साउंड ऑफ वर्ड सीखेंगे। ओके, अपने वोवेल्स कौन से हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। ओके, आपको पता है अपने 5 वोवेल्स हैं, लेकिन इनके 2 लेटर वाले वर्ड्स सीखेंगे। ओके, जैसे यहाँ पे ए, ये ए साउंड के मैंने 2 वर्ड्स लिए हैं, ए एम एम, ए एन एन, ए एम एम, ए एन एन। ओके, नेक्स्ट ई, एच ई, ही। क्या बोलते हैं? एच ई, ही। डब्ल्यू ई वी, डब्ल्यू ई वी। ओके, एच ई, ही, डब्ल्यू ई वी। नेक्स्ट आई, आई एस इज, आई एस इज। आई टी इट, आई टी इट। ओ से ओ एन ऑन, ओ एन ऑन। एस ओ सो, एस ओ सो। नेक्स्ट यू, नेक्स्ट लेटर कौन सा है अपना? यू। यू पी अप, यू पी अप। यू एस अस, यू एस अस। यू पी अप, यू एस अस। ओके, समझ में आ गया आपको कैसे इनको पढ़ना है? ए एम एम, ए एन एन, एच ई ही, डब्ल्यू ई वी। आई एस इज, आई टी इट। ओ एन ऑन, एस ओ सो। यू पी अप, यू एस अस। कौन से 2 लेटर्स साउंड ऑफ वर्ड? ओके, आपको ऐसे ही पढ़ना भी है और लिखना भी सीखना है। ठीक है, थैंक यू।